everyone, this is your faculty Dr. Resha Shukla. Today I'm here again. I'm going to discuss Mahashweta Devi's hunt today with important questions, and these important questions are really important from your examination point of view. Let's start with the video, cover the entire video so that you can make proper notes for your preparations. And also my suggestion, if you want me to prepare some video on a particular topic, please write in comment section. Let's start with today's video. So before moving ahead with the question and answer, dear students, let's discuss about Mahashweta Devi first. You can take up this screenshot and also make the notes of it, because it's important to understand about the author whose work we are going to study. क्योंकि किसी भी writer को हम पढ़ लेते हैं, so we dig into the mindset, हम समझ जाते हैं कि what kind of work is this. It's important, and also questions come from the author as well, so it's important to understand the author, and then we'll discuss a bit about work, and then we will discuss important 15 questions about Hunt. So she is known for her work in Bengali literature, basically, as you can see on the screen, and she has basically worked for the tribal community. Dear student, the marginalized group, the suppressed, the underprivileged, the Dalits, the women, you know. So, जो भी sufferer class है, जो भी underprivileged है, those who struggle for their life and survival, उनके लिए महाश्वेता देवी ने बहुत अच्छा काम किया है. She has written numerous novels, short stories and essays, and basically she has shown the resilience and oppressed, you know, class. Jo resilience ka matlab ek struggle hai, ek fight hai, you know, jo people are doing and being oppressed by the society. To ye sab unhone dikhaya. Major unke works jo hai, jo bahut zyada popular hue, Hazar Chaurasi Rmaa, jispe ek movie bhi bani thi, and that was a super hit. Rudali, and again a movie ispe bhi ban chuki hai, and Aranyar Adhikar. She has received in many, you know, popular awards like Janapith Award, Sahitya Academy Award, and the Raman Magsaysay Award. So she is a very known and very popular and prominent author. And the work Hunt is also very important, a very beautiful story we can see in the about the social injustice. So let's discuss about Hunt a bit. Hunt, a short story of Mahashweta Devi. This story actually shows the society or the social condition and the life of tribal or on community students. ये rural India के बारे में एक picture दिखाता है, and this is a lively, vividly एक picture है. We can associate, you know, directly to the people in the story, and we can enter in the parts of the story immediately if you read it thoroughly. The narrator centers on Meryoron. अभी हम इसके बारे में questions पढ़ेंगे, पर ये important है कि आप यहीं से थोड़ा सा जान लें. Take a screenshot of it and make notes of it so that you can understand them well afterwards. Also, you can watch the video repeatedly 2 or 3 times so that the things set in your minds properly. So the narrative centers on Meryoron. Meryoron is a female character, dear students, and this is the very, you know, very strong, a very fighter kind of a woman, a strong willed. She is a very determined kind of a will, independent tribal woman. Hai. She doesn't, you know, fear for anybody. She has no fear. She is very courageous and very independent, and she takes hold of her life. Who becomes that? Unfortunately, she becomes the target of unwanted advances from a predatory contractor. यानी कि एक तहसीलदार एक contractor है, जो कि obviously he is a powerful man of the society, and who gets attracted towards a woman known Meryoron, and who is though she is a strong woman, but she like somehow is not sufficient enough to safeguard herself directly from the tahsildar. So when she understands that tahsildar is keeps you know, buri nazar kind of a thing for her, so in that condition she knows that she cannot directly fight with that person who is in who is a male, at the same time a powerful male in the society. So she uses her brain and tries to take a revenge of her self respect and his wrong advances. She invites tahsildar to the forest. जब शहरुल फेस्टिवल हो रहा है, when the people, everybody is busy in that festival, she uses her brain. She invites the tahsildar to the jungle and she takes her to the forest. वो उसको जंगल में इनवाइट करती है, उसको बुलाती है, और वहाँ पे ले जाके she takes her, you know, revenge and kills him.
सो दिस सिंबलाइजेज हर रेजिस्टेंस, यानी कि वो कैसे फाइट करना जानती है. शी नोज हर सेल्फ कि कैसे अपनी यू नो अपने एक पावरफुल मैन से वो या एक पावरफुल मैन से वो खुद को कैसे बचा सकती है एक्सप्लॉइट होने से, अब्यूज्ड होने से. सो द स्टोरी पावरफुली डिपिक्ट द थीम ऑफ जेंडर पावर डायनेमिक्स एंड सोशल इनजस्टिस, हाईलाइटिंग मैरीज करेज एंड सॉलिडेटरी ऑफ हर कम्युनिटी. मतलब वो कैसे शी इज सो मच डेडिकेटेड एंड टूवर्ड्स हर कम्युनिटी, शी वॉन्ट्स टू टेक अ होल्ड ऑफ हर कम्युनिटी, वॉन्ट्स टू टेक पीपल सेफ एंड कीप पीपल सेफ, एट द सेम टाइम शी नोज हाउ टू टेक होल्ड ऑफ हर लाइफ. सो दिस इज अ ब्यूटिफुल अमेजिंग स्टोरी डियर स्टूडेंट्स, इफ यू सी एंड यू रीड प्रॉपरली, एंड लेट्स डिस्कस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अबाउट दिस वर्क. Before that, we will know that there are four main characters. Mary Oron, as the we know, she is the protagonist. Protagonist means hero or heroine of the work. Tehsildar, antagonist. Antagonist ka matlab hota hai, dear student, ulta, yani ki villain. Maryam, a friend of confident or friend and confidant of Mary Oron. Confident mane jo aapka bahut hi gehra dost ho, jo aapke sare raaz rakh sake. And Jiten, a minor character who is a part of village community. So let's discuss this important question. I am pretty much sure कि आप इसको पढ़ने से पहले इसके आंसर दे देंगे, और अगर आपको क्वेश्चंस पढ़ने से आंसर आते हैं तो प्लीज स्टार्ट राइटिंग इन द कमेंट सेक्शन सो दैट आई कैन रीड देम. व्हाट इज द सेंट्रल थीम ऑफ महाश्वेता देवी डियर स्टूडेंट्स. सो यहीं से आप कीवर्ड्स उठाइए. जैसे पिंजर में आपने देखा कि आप पार्टीशन की बात वी वर डूइंग, तो यहाँ पे आप कीवर्ड्स उठाइए कि जब भी ऐसी बात आएगी थीम की तो ट्राइबल लाइफ एंड एक्सप्लॉयटेशन की बात आएगी. सो द आंसर इज बी. Who is protagonist of Hunt? Protagonist कौन है, हमने अभी पढ़ा है, आंसर दीजिए आप कमेंट सेक्शन में. What societal issue does Hunt primarily address? Hunt जो स्टोरी है कौन से सोशल इशूज को यहाँ पे एड्रेस करती है. Cultural conflicts and exploitation of tribal communities, जो अलग कल्चर यू नो जो मेन स्ट्रीम सोसाइटीज़ हैं उनके कल्चर, एंड जो जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ जो पिछड़े दलित यानी कि वो रूरल बहुत ही ज़्यादा अंडर प्रिविलेज एंड डीप रूटेड रूरल में रहते हैं, वहाँ के लोगों का एक्सप्लॉयटेशन कैसे होता है उसके ऊपर ये बेस्ड है. नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ डज मैरी ओरॉन रिस्पॉन्ड टू द एडवांसेज ऑफ द कैरेक्टर. ये मैरी कैसे रिएक्ट करती है जो रॉन्ग यू नो एडवांसेज हैं, ये एडवांसेज जो कि वो गलत नियति से वो आगे बढ़ रहा है. सो हाउ डज शी रिस्पॉन्ड टू देम. तो शी सीक्स रिवेंज बाई सेटिंग अप अ ट्रैप. वो अपने ब्रेन को इस्तेमाल करती है. शी नोज शी कैन नॉट डायरेक्टली फाइट विद अ पावरफुल मैन. सो इन दिस कंडीशन शी यूजेज हर ब्रेन एंड सेट्स अ ट्रैप. एक जाल बिछाती है और उसको जंगल में बुला के उसका मर्डर कर देती है. वॉट द कैरेक्टर ऑफ मैरी ओरॉन सिम्बलाइज इन द स्टोरी. मैरी ओरॉन का कैरेक्टर क्या सिम्बलाइज करता है. हेल्पलेसनेस मजबूर है, रेसिस्टेंस एंड एम्पावरमेंट फाइट करना जानती है और एम्पावरमेंट यानी कि पावरफुल है. ट्रेडिशनल है यानी सबमिसिव है, शांत है. मॉडर्निटी बहुत मॉडर्न है. सो यहाँ पे डियर स्टूडेंट्स आप कमेंट में बताइए कि वो कैसा कैरेक्टर है. विच फेस्टिवल और इवेंट प्लेज अ सिग्निफिकेंट रोल इन द प्लॉट ऑफ हंट. आपने अभी पढ़ा है कौन से फेस्टिवल की बात हम कर रहे हैं, दैट इज सारहुल. वॉट इज द प्रोफेशन ऑफ द एंटागोनिस्ट इन द हंट. एंटागोनिस्ट क्या होता है डियर स्टूडेंट्स, मैंने आपको पहले ही बताया एंटागोनिस्ट इज विलेन. उसका प्रोफेशन क्या है डियर स्टूडेंट्स, कॉन्ट्रैक्टर. वॉट मोटिवेट्स मैरी ओरॉन्स एक्शन अगेंस्ट द कॉन्ट्रैक्टर. क्या चीज़ है जो मॉरी ओरॉन्स को जो है जो जो इतना वो डिसाइड कर लेती है डैट हैव टू टेक रिवेंज ऑन दिस पर्सन. ये क्या क्या फीलिंग है, किस वजह से वो रिवेंज ले पाती है. सो दैट इज़ अ सेंस ऑफ जस्टिस एंड प्रोटेक्टिंग हर कम्युनिटी. पर ये राइट आंसर है. इसके पहले जरा आंसर देखते हैं. पर्सनल वेंडेटा का मतलब होता है पर्सनल, आप अपना बदला लेना कोई. फाइनेंशियल गेन यानी कि पैसे लेना चाहती है. पॉलिटिकल एम्बिशन यानी कि कहीं पॉलिटिक्स में अपना उसका बहुत बड़ा कोई सपना है. ये इनमें से सब रॉन्ग है डियर स्टूडेंट्स. अ सेंस ऑफ जस्टिस, एक उसके अंदर फील है सर जस्टिस न्याय की कि मेरे साथ रॉन्ग हो रहा है ना, आई कैन ओनली टेक माय जस्टिस. एंड ऑल्सो
प्रोटेक्टिंग हर कम्युनिटी, उसको अपनी कम्युनिटी को भी प्रोटेक्ट करना है। हाउ डज द कम्युनिटी व्यू मैरी ओरॉन बाय द एंड ऑफ द स्टोरी, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये इतनी ब्यूटीफुल स्टोरी है, उसके साथ हम देखते हैं कि जनरली व्हेन अ पर्सन कमिट्स सच अ यू नो क्राइम, मर्डर जैसा, सो पीपल इन द सोसाइटी दे डो नॉट कम टुगेदर टू सेव दैट पर्सन और टू लाइक कंग्रेचुलेट दैट पर्सन और टू सेलिब्रेट दैट पर्सन। बट इन द स्टोरी महाश्वेता देवी वॉन्ट्स द सोसाइटी टू सेलिब्रेट सच कंडीशन, सो शी हैज क्रिएटेड सच अ कंडीशन वेन वी कैन सी इन द नॉवल दैट पीपल सेलिब्रेट हर ब्रेवरी, यानी कि उसकी जो ब्रेवरी है, जो करेज है डियर स्टूडेंट्स, वो उसको सेलिब्रेट करने के लिए सब आगे आते हैं। वॉट नरेटिव स्टाइल डज महाश्वेता देवी यूज इन हंट, क्या नरेटिव स्टाइल है? फर्स्ट पर्सन का मतलब होता है डियर स्टूडेंट्स की जो हीरो या हीरोइन है वो ही उस कहानी को कह रहे होते हैं। सेकेंड पर्सन एनी बडी फ्रॉम द करेक्टर्स यू नो वर्क से कह रहा होता है। थर्ड पर्सन ओमनीसिएंट जो होता है, दैट मीन्स कि समबडी आउटसाइड फ्रॉम द स्टोरी, यानी कि कहानी का कोई पात्र उस कहानी को नहीं कह रहा होता है, समबडी आउटसाइड द स्टोरी इज टॉकिंग अबाउट द स्टोरी एंड मोस्टली दिस पर्सन इज द राइटर। सो द आंसर हियर इज सी। When was Mahashweta Devi born? Again, I would like to suggest here that you have to take up serious notes of this, you know, dates, because these are important ones. किसी भी वर्क की और राइटर की डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, इनमें से एक आध डेट्स तो आनी ही है डियर स्टूडेंट एग्जाम में, सो यू जस्ट टेक अप द नोट्स। 1926 Mahashweta Devi was born, 1926 Mahashweta Devi received the Janpit Award in which year? 1996। Which of the following award does not received by Mahashweta Devi? ये question मैंने इसलिए रखा है कि आपको इस अच्छे से समझ में एक बार आ जाए कि कौन कौन से मिले हैं, तो एक बार में तीन आपको याद हो जाएंगे। रमन मैग्सेसे अवार्ड उन्हें मिला है, साहित्य अकेडमी अवार्ड उन्हें मिला है, पद्म विभूषण अवार्ड उन्हें मिला है, कौन सा अवार्ड नहीं मिला है? बुकर प्राइज। What is the primary occupation of Mahashweta Devi besides writing? Writer होने के साथ वो और क्या है? She is a social activist. यानी कि समाज सेविका हैं। शी हैज़ वर्क फॉर द दलित एंड डाउन ट्रोडन एंड अंडर प्रिवलेज पीपल एंड सप्रेस्ड एंड सफर पीपल फ्रॉम सोसाइटी एंड शी इज़ अ बिग नेम इन द फील्ड ऑफ लिटरेचर। सो दीज वर इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन डियर स्टूडेंट्स, आई होप यू हैव अंडरस्टूड ऑल अबाउट हंट। इन वीडियोज़ को अपनी स्टडी का आप हिस्सा बनाइए और एक जरूर इनको एक एक बार देखते जाइए डियर स्टूडेंट्स, दे आर डेफिनेटली गोइंग टू हेल्प यू इन योर एग्जामिनेशन। थैंक यू सो मच।